Student of Standard 7, so welcome in our new session of ASSESS. Here is our workbook, and today we are complete our chapter 11, component of the environment and interrelationship. Okay, page number 69. Here is a number second question. Mention any four major to prevent water pollution. So the major to prevent water pollution are as follows. Number one, the water from the gutter of domestic uses should be disposed or far in the river or the sea after the impurities within them are purified in the sewage water purification plant. यानी जो water हम use करते हैं जो gutter में जाता है domestic use का वो दूर जाके river में dispose होता है, वहाँ से sea water में जाता है तो इस सारी impurities मिल जाती है उसमें जाके, तो sewage water के लिए, इन सब water के लिए purification plant होना चाहिए. Next thing is the polluted water used in the industries. जो polluted water है वो industries में use करना होना चाहिए, should be purified first, उसको पहले purified करना चाहिए and then only it should be disposed of. उसके बाद उसको चाहें तो dispose कर सकते हैं, like उन लोगों को because drinking water या something fresh water वो use करते हैं, इसकी वजह से water scare होता है. इसकी जगह industries अगर पॉल्यूटेड वाटर को प्योरीफायर प्लांट लगाए उसके बाद उसको यूज करें तो काफ़ी सारा जो वाटर पॉल्यूशन वो रुक सकता है. देन इज न्यू टेक्नोलॉजी शुड बी इन्वेंटेड. न्यू टेक्नोलॉजी भी इन्वेंट होनी चाहिए टू रिड्यूस और टू प्रिवेंट द वाटर. जैसे कि रिड्यूस जो वाटर है वो रिड्यूस जिसका रिडक्शन हो सके और प्रिवेंट द वाटर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन भी रुके. एंड नेसेसरी ट्रीटमेंट शुड बी टेकन. और जो नेसेसरी ट्रीटमेंट है वो भी नेसेसरी ट्रीटमेंट शुड भी टेकन. इसके अलावा और भी कुछ ट्रीटमेंट्स हैं जो कि लिए जाने चाहिए. या न्यू टेक्नोलॉजी बननी चाहिए इन्वेंटेड टू रिड्यूस और प्रिवेंट द वाटर. ओके, तो वाटर पॉल्यूशन रोकने के लिए और कम करने के लिए न्यू टेक्नोलॉजी आनी चाहिए. ओके, सो टू द मेजर टू प्रिवेंट वाटर पॉल्यूशन आर एज फॉलोज. द वाटर फ्रॉम द गटर ऑफ डोमेस्टिक यूजेस शुड बी डिस्पोज ऑफ फार और इन द रिवर और द सी वाटर. द इम्प्योरिटीज विद इन दैम आर purified in the sewage water purification plant. The polluted water used in the industry should be purified first and then only it should be disposed of. And new technology should be invented to reduce or to prevent the water pollution and necessary treatment should be taken. Okay, next one is state any four major to prevent air pollution. So air pollution ke liye kya hai tha? The following steps should be taken to prevent air pollution are number one, the government should form law to prevent air pollution. Government को क्या करना चाहिए, ऐसे law बनाने चाहिए जिससे कि air pollution रोका जा सके. एंड शुड बी स्ट्रिक्टली enforced और उसको स्ट्रिक्टली force में लाना चाहिए. नंबर टू, इक्विपमेंट टू फिल्टर द स्मोक. इक्विपमेंट लगाना चाहिए स्मोक को फिल्टर करने के लिए. एंड टॉक्सिक गैस शुड बी डेवलप. एंड टॉक्सिक गैस भी रोकनी चाहिए. नंबर थ्री, पेट्रोलियम कोल एंड डीजल शुड बी यूज. पेट्रोलियम कोल एंड डीजल का यूज भी कैसा होना चाहिए, लिमिटेड क्वांटिटी एज पर द रिक्वायरमेंट. यानी जितनी ज़रूरत है उतना ही उनका यूज करना चाहिए. नंबर फोर, POS शुड बी स्ट्रिक्टली इन्फोर्स फॉर व्हीकल. यानी पॉल्यूशन कंट्रोल सर्टिफिकेट, इन सब चीज़ों को भी स्ट्रिक्टली इन्फोर्स में लेना चाहिए. यानी सभी व्हीकल में कंपलसरी होना चाहिए पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए. सो हियर इज the following tips, the following steps should be taken to prevent air pollution are number one, the government should form law to prevent air pollution and should be strictly enforced. Number two, equipment to filter the smoke and toxic gases should be developed. Number three, petroleum coal and diesel should be used in limited quantity as per the requirement. Number four, POS should be strictly enforced for vehicles. Okay, next one is mention any four attempt of yours to prevent noise pollution. So I shall take the following steps to prevent noise pollution are number one, I shall get all vehicle and machines in my home to the service. मेरे घर में जितने vehicles and machines हैं उनको मैं service करवाऊँ noise pollution के लिए, क्योंकि अगर service नहीं करवाते तो उससे आवाज़ ज़्यादा होती है. number two, I shall play radio, television, mobile instrument etc. at low volume. मैं इन सबको लो वॉल्यूम पे चलाऊंगा, मैं रेडियो टेलीविजन मोबाइल इंस्ट्रूमेंट को. नंबर थर्ड, आई शैल नॉट क्रिएट अननेसेसरी नॉइज एट सोशल इवेंट, फेस्टिवल और मैरिज. इन सब सोशल इवेंट, मैरिज, इन सब में ज़्यादा नॉइज नहीं फैलाना है. नंबर फोर, आई शैल नॉट बर्स फायर क्रैकर्स. मैं फायर क्रैकर्स भी जलाऊंगा इन सेलिब्रेशन एंड पोजिशन. किसी भी चीज़ में ज़्यादा फायर क्रैकर्स नहीं जलाना है. आई शैल स्ट्रिक्टली फॉलो द नो हॉर्न
एंड साइलेंस जोन नियर द स्कूल एंड हॉस्पिटल, यानी नो जोन और साइलेंस जोन जो होते हैं ना हॉस्पिटल एंड स्कूल के पास, मैं उनको फॉलो करूँगा। नेक्स्ट इज राइट जियोग्राफिकल रीजन ऑफ फॉलोइंग स्टेटमेंट, टाइड एंड एब अक्योर इन द सी, तो द सी वाटर राइजेस एंड फॉल्स ट्वाइस इन अ डे, व्हेन द सी वाटर एडवांसेस इट इज कॉल्ड टाइड, एंड व्हेन इट रिसीड्स इट इज कॉल्ड एब। एट द टाइम ऑफ हाई टाइड द सर्फेस ऑफ द सी वाटर राइजेस एंड रशेस टूवर्ड द शो, ड्यूरिंग एब द सर्फेस ऑफ द सी वाटर रिसीडेड एंड गोज अवे फ्रॉम द शो, द टाइड्स एंड एब अक्योर ड्यू टू द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द सन एंड मून, टाइड एंड एब डू नॉट अक्योर uniformly on all days and at all places on the full moon Poonam and the new moon Amavasya. The spring yani high tide occur on the middle days 7th and 8th days and means low tide occur. Yani is tarike se hum pehle bhi main aapko explain kar chuki kis tarike se high tide Poonam ke time pe and Amavasya ke time pe low tide aata hai, aur ye sab ki region kya hai, sun moon and earth ki gravitational force. Okay, so and next is स्प्रिंग हाई टाइड ऑक्योर इन द सी ऑन द मून एंड फुल मून पूनम डे, तो ऑन एवरी न्यू मून अमावस डे एंड फुल मून पूनम डे द सन द अर्थ एंड द मून कम इन टू अ स्ट्रेट लाइन, द सी वाटर राइजेस इन लार्ज वेव्स आर क्रिएटेड ड्यू टू द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द सन एंड द मून ऑन एवरी फुल मून पूनम डे एंड न्यू मून अमावस डे, द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द सन एंड द मून इज एक्सर्टेड फ्रॉम द सेम डायरेक्शन, सो स्प्रिंग टाइड ऑक्योर ऑन दिस डे, यानी स्प्रिंग इसमें क्या होता है ऑन एवरी न्यू मून, यानी हमेशा अमावस ऑन पूनम के दिन पे क्या होता है सन अर्थ एंड मून स्ट्रेट लाइन में आते हैं, सी वाटर उसके से राइजेस होता है, लार्ज वेव्स आर क्रिएटेड, ज़्यादा लार्ज वेव क्रिएटेड होती हैं, एंड ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द सन एंड मून ऑन एवरी फुल मून यानी पूनम का पर क्या होता है एंड न्यू मून डे, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द सन एंड मून इज एक्सर्टेड फ्रॉम द सेम डायरेक्शन, सो अ स्प्रिंग टाइड ऑक्योर इन दिस डे, इसलिए स्प्रिंग टाइड यानी कि हाई टाइड होती है। Okay, so homework is do complete in workbook. Okay, so we will meet again next session with new chapter. Till then, safe. Goodbye.